तो यार वो इंडिया में चलने वाले ट्रक जितने खतरनाक होते हैं उनसे भी खतरनाक उनके पीछे लिखे हुए ये बैंकर से स्लोगन होते हैं, जिसमें से ज्यादातर ट्रकों में हॉर्न ओके प्लीज का स्लोगन लिखा होता है, जिसका सीधा सा मतलब होता है कि अगर कोई भी गाड़ी पीछे से ओवरटेक कर रही है तो वो हॉर्न बजा के ओवरटेक करे। पर यार अगर हम इस स्लोगन को इंग्लिश लैंग्वेज में देखें तो हॉर्न प्लीज लिखना ही सही है, इसमें फिर ओके का क्या मतलब। तो यार बड़ी खतरनाक जानकारी, इसलिए पहली वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। तो असल में यार आपको बता दूं कि ट्रकों में हॉर्न ओके प्लीज लिखने का दौर वर्ल्ड वॉर 2 के दौरान स्टार्ट हुआ। मतलब यार जैसा कि आपको पता है कि ये सभी ट्रक हमारी आर्मी के कितने काम आते हैं, फिर वो वेपन ले जाने में हो या सैनिकों को। तो ऐसे में वर्ल्ड वॉर 2 के दौरान इन ट्रकों को चलाने के लिए पेट्रोल की कमी आ गई थी, जिसके कारण उन लोगों ने इन ट्रकों को पेट्रोल की बजाय कैरोसिन से चलाने लगे। पर कैरोसिन से इन ट्रकों को चलाने में एक दिक्कत ये रहती थी कि इन ट्रकों में जल्दी से आग पकड़ जाती थी या इनके एक्सीडेंट होने के चांस बहुत ज्यादा होते थे। तो ऐसे में इन ट्रकों से दूरी बनाए रखने के लिए इन ट्रकों के पीछे हॉर्न ऑन कैरोसिन प्लीज लिखा गया, जिसके कारण कोई भी गाड़ी या आर्मी का अदर ट्रक इनसे थोड़ा डिस्टेंस बनाए रखे। पर यार बदलते टाइम के अनुसार इस ऑन कैरोसिन को ओके में बदल दिया गया, तभी से हॉर्न ओके प्लीज का दौर